हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों जैसे कि मैं आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर मेरी बेटी की तबीयत ख़राब है, खांसी हो रखी है उसको। तो यहाँ पर मैं उसके लिए बना रहा हूँ एक बेहतरीन प्रकार का, आप देखोगे ये स्टीम मशीन है, बहुत ही अच्छी स्टीम मशीन है। तो इससे आप देख रहे होंगे क्वालिटी इस तरह की मिलने वाली है। तो बेहतरीन क्वालिटी मिल रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर हम स्टीम कर रहे हैं, इसके अंदर दवा देखा होगा आपने जिस तरह से मेरी बेटी मजाक कर रही है, काफ़ी अच्छी है, समझदार है। और आप देख रहे होंगे जिस तरह से यहाँ पर वो मशीन का भी स्टीम लेते हुए स्टीम ले रही है। ये मशीन आपको दोस्तों पड़ जाएगी 3-4 हज़ार रुपये की। तो ये पड़ जाएगी, बहुत ही अच्छी मशीन है और घर में यूज़ कर सकते हैं आप। बार बार अपने बच्चों को मार्केट में नहीं ले जा सकते, तो इसके लिए बहुत ही बढ़िया है। कोरोना टाइम में ठीक भी नहीं है कि आप ऐसी मशीन को कोई और यूज कर रहा है फिर आप यूज़ कीजिए। तो देखिए आप जिस तरह से देख रहे होंगे, तो यहाँ पर मैंने ये मशीन अपनी बेटी के लिए लेके आया है जिससे ये स्टीम कर सके। तो यहाँ पर देखिए आपने जिस तरह से देखा होगा, मेरी बेटी आपको बता रही है किस तरह से आपको इस स्टीम मशीन का लेना है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं स्टीम मशीन के आगे पाइप है, ये पाइप से स्टीम ले रही है यहाँ पर। तो आप देख रहे होंगे अभी इसको खांसी है, तो डॉक्टर ने बोला है 3 टाइम स्टीम करना है। तो ये 3 टाइम स्टीम कर रही है मेरी बेटी। तो यहाँ पर देखिए 3 टाइम स्टीम करने की, ओह माय गॉड, आपने इसकी आइज़ देखी, ये नौटंकी भी बहुत ख़तरनाक है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक एक्टिंग भी करती है दोस्तों। हाँ मत करो बेटा, सर में दर्द होता है, सर में दर्द होता है सानवी, मत कर। देखिए अभी स्मोक भी काफ़ी अच्छा आ रहा है, पहले से अच्छा स्मोक आ रहा है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे जिस तरह से ऐसे स्मोक आता है, तो इस तरह से आप इसकी दवाई लो दवाई लो। तो यहाँ पर इस तरह से आपको साबा तो देखा होगा आपने जिस तरह से खांस रही है मेरी बेटी। तो इसको खांस रही है, तो इसलिए डॉक्टर ने बोला कि स्टीम करना है आपको, 3 टाइम स्टीम देना है। तो दोस्तों मैं आपको दवाई दिखा देता हूँ इसमें कौन सी दवाई दानी है। तो दोस्तों आप देख रहे होंगे यहाँ पर ये दवाई यूज कर रहा हूँ मैं। तो ये कैप्सूल आपको यूज़ करना है, इसमें आपको इतना इतना वाटर मिलेगा जिसको आपको इसमें डाल देना है। तो आप इसमें डाल दोगे तो आपको इसमें तब इस टाइप की स्टीम मिलेगी। तो ये देखिए काफ़ी, मैं इसका नाम भी दिखा रहा हूँ, आप पढ़ सकते हैं। मैं फोकस करता हूँ यहाँ पर। तो आपने नाम पढ़ ही लिया होगा, 2.5 ml की। यहाँ पर ये देखिए 2.5 ml की इसमें ड्रॉप आपको मिलेगी। तो दोस्तों आप ये यूज कर सकते हैं और आप इस तरह से आप स्टीम अपने बच्चे को घर में ही स्टीम करा सकते हैं। तो देखिए आप जैसे यहाँ पर ये फिल्टर लगा हुआ है यहाँ पर, जिससे आप मशीन से फिल्टर एकदम से ले सकते हैं, तो तब साफ़ हवा आती है इसमें से। तो आप यहाँ पर स्टीम कर रहे हैं, देखिए यहाँ पर आपको कुल मिला के 5 मिनट तक स्टीम करना होता है इसमें। तो 5 मिनट स्टीम करने के बावजूद यहाँ दवाई पूरी ख़त्म हो जाएगी। तो दवाई का लेवल दिखा देता हूँ मैं आपको एक बार। यहाँ देखिए आप दवाई देख रहे होंगे, इस टाइप से दवाई आएगी इधर। तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। चलिए मैं अपनी बेटी को अब दवाई खिलाने का टाइम हो गया है, तो दवाई भी खिलाता हूँ। तो बच्चे आप लोग भी ध्यान दीजिएगा अपने बच्चों का, और हम भी ध्यान दे ही रहे हैं।